Hello everyone and welcome to our new podcast. Now that you have come to school, let's talk about school subjects. What are your interests? What do you like? Meko, curriculum mein. Meko to sab subjects pasand hai because I used to ace at every subject. That doesn't mean you like. Yeah, I'm asking one, he's like sab pasand hai sab. I am acing at every. We will see in a bit who aces at what. I won't tell you, but let's see. Kya wapas quiz dala tune? कितनी बार क्विज नहीं नहीं ये क्विज नहीं समथिंग एल्स मेरा मैथ्स और साइंस मेरा तो सिविक्स हिस्ट्री सिविक्स हां तो तू क्या चाहती है फिजियोथेरेपी में आई वुड लाइक साइंस एक्चुअली यू नो आई लाइक साइंस और साइंस और मुझे सिविक्स वो वैल्यू एजुकेशन वो टाइप वाले बहुत पसंद है या यू नो माय ब्रदर यूज्ड टू टीच मी दैट बिकॉज़ देयर वाज नो ट्यूशन टीचर टू टीच सो ही पैसा ही नहीं मिलता था उसे हां I was very bad at it. I didn't know anything. Value education mein you used to get those textbooks. I'm talking about civics. I don't know what the hell is value education. Uspe wo sab tha na gram panchayati. Different houses. Gram panchayati line hi wahi pe atak gayi. Gram panchayat. Wo Lok Sabha Rajya Sabha nahi. Lok Sabha Rajya Sabha. Mere ko lagta hai isliye matlab wo kafi iske views jo hai kafi opinionated hai US mein iske. Ha ha. Politics mein. Civics mujhe pasand. How much did you score in your 10th? 10th standard. 83%. You? 87.5 जो हाईएस्ट था उसको 90.38 मिला था फ्रॉम 87 टू 90 दे वर लाइक ऑलमोस्ट 10 पीपल अहेड ऑफ मी व्हाट आई एम सेइंग अगर हम करें तो करें क्या बोले तो बोले क्या वाह मोदी जी वाह टॉकिंग अबाउट स्कूल सब्जेक्ट्स तुम्हें ऐसे कोई लगता है एनी सब्जेक्ट दैट यू थिंक वाज कंप्लीटली वर्थलेस लाइक यू डिडंट नीड टू स्टडी अबाउट इट एट ऑल एनी सब्जेक्ट लाइक दैट फॉर मी आई थिंक अल्जेब्रा रिलीजन मॉडल साइंस All science like in is not about religion, right? Yeah, no, I remember the Catholics used to be put in one class. Exactly, and, that was religion. So bad. Yeah, that I completely forgot about that. But now, unfortunately, wo to, like there, har ek school mein aisa kuch na kuch problem rehta. So har school se nikal dena chahiye. नहीं अभी तो I think heavy नहीं अभी तो school का पूरा definition भी अभी change हो गया. It is much more like US. Yeah, in fact, even better than US. Apne time pe we had that because if you go to convent school, then you have religious assembly. But the thing is कि जब मेरे को लगता है कि अभी सिखाया सिखाया some subjects मेरे को वो drawing से ज़्यादा craft useless लगता था मेरे को craft is more of DIY yeah creativity even when I used to I was engaged in sports and all so geometry actually I was so bad at geometry I was so bad I could never draw like a proper circle अरे तो हाथ से कर देने का ना even with the rounder used to make some mistake there Yeah, no wonder you dropped your sister on the ground. मेरा geometry बहुत खराब था, फिर मेरा ये अपना drawing वाइंग सब मेरा बहुत खराब था. I'm not creative like that. मतलब school में what kind of personality did you have like in school? Oh, I was very coward. Shy or quiet are the word to ask. See the coward. Why do you say you were coward? I used to feel very scared to even speak up or anything. लाइने अपनी मार दी. राखी सावंत ऑफ आवर पॉडकास्ट सब लोग स्टूडेंट्स ना यूजली शाही रहते हैं लेकिन जो पीछे बैक बेंचेस रहते हैं ना उसमें मस्ती बहुत ज्यादा रहते हैं उनका जबान बहुत चलता है तुम्हें कैसे लगता है इंडियन एजुकेशन वर्सेस अमेरिकन एजुकेशन एंड व्हाट डू यू थिंक व्हाट शुड बी चेंज्ड आई थिंक इट्स इजीियर या यू कैन एक्सप्रेस मोर आई थिंक दैट एंड द ओपन बुक एग्जाम्स लाइक अच्छा यहां पे ओपन बुक एग्जाम्स होते हैं सम तुम्हारा एमबीए तो यू कैन गेट या मेरा कोई ओपन बुक नहीं था एग्जाम क्या बोल रही है बट वो स्पेसिफिक सब्जेक्ट्स रहते हैं नॉट ऑल द सब्जेक्ट्स आर ओपन बट यहां मल्टीपल चॉइस एग्जाम्स देयर आर बट यहां पे यू हैव टू अप्लाई अ लॉट आल्सो सो लाइक व्हाट डू यू मीन जैसे बड़े बड़े थ्योरी क्वेश्चंस नहीं होते कौन सा हाउस में थे वो तो
मेरा छह स्कूल और वो रेड हाउस रेड नेहरू था बिकॉज रोज टगोर ग्रीन टगोर येलो वॉज कबीर कबीर कौन है कबीर वो कबीर संत कबीर अपने में गांधी तक वो समझ गए मेरी मैकलेट ना रोविना भी थी उसमें व्हाट इज इट ही सिर्फ समझ के हमारा सिर्फ कलर का नाम मैंने लाइने को वही चढ़ाया था परसों कि तुम लोग इतने डम थे येलो आड़ी ग्रीन ओके बस इसमें हो गया अभी उससे ज्यादा हम सोच नहीं सकते अब लोग टॉकिंग अबाउट इज मराठी अपना ये अभी तो मराठी मीडियम जिसमें बॉयज एंड गर्ल्स वर देयर सो व्हेन वी स्टॉप पीटी एवरीबॉडी यूज्ड टू बी देयर एंड देन पीटी वुड गेट ओवर ना देन दे वुड सेंड द मराठी मीडियम फर्स्ट द गर्ल्स वर अलाउड टू गो टू देयर क्लास सो ही वुड से जोर से मराठी मीडियम फर्स्ट गो लाइक इन मराठी एंड फक्त मुली एंड ऑल द गाइस गेट इट फक्त मुली दे वुड ऑल शाउट इट वाज हिलेरियस या दैट अरे उसका जीरो उसमें रॉन्ग क्यों है स्कूल में बॉयफ्रेंड यू मस्ट हैव हैड अ क्रश और अ टीचर बोला तो उसके बाद वो रेसलिंग हो गया है फिर स्क्रिप्टेड हो जाएगा फिर अरे अंदर अंदर खाली क्रशेज रहते हैं लड़कियों को क्रश तो रहे जॉन स्मिथ विल्बर विल्मर एल्टन ट्रेल्स्टन नाम तो बोलना ज्योग्राफी टीचर का नाम नहीं पता है मेरे को लेकिन आई कैन डिस्क्राइब हर नो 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 अश्लील हो जाएगा नो नो डिस्क्रिप्शन ऑफ वुमेन हियर अरे बट आई कैन डिस्क्राइब लाइक हाउ क्यू आई यूज्ड टू लाइक ओके हां लेट हिम ट्राई बोल क्या डिस्क्राइब डार्क लिपस्टिक लगा दी थी एंड शी वाज ही हैज रन आउट ऑफ डिस्क्रिप्शंस बाल निर्मल स्टार्टेड और स्किन भी अच्छा था स्किन भी अच्छा था मतलब फेयर नहीं दैट्स व्हाट ही इज सेइंग डस्की ओह एडेड ब्लश मैं स्किन के पीछे कभी भागा ही नहीं। गॉड, आई शुड हैव रिकॉर्डेड द एडिट का रिएक्शन। यू आर एन एक्सेप्शन। एनेट, एनी फेयर टीचर्स फॉर यू? आई डिड लाइक फेयर पीपल। इवन नाउ एनेट डजंट लाइक। नाउ इट इज द सेम। तो सुन ना, इस स्कूल में बहुत सारे एक क्लास में बहुत बच्चे होते हैं 100 के ऊपर जैसे बच्चे होते हैं। नहीं नहीं, ये किसी 100 के का क्या बोल रही है तू? गवर्नमेंट के अरे ये वो कुंभ मेला लगा है क्या? कितने बच्चे अपने स्कूल में कितने लोग अरे 40-50 से ज्यादा होते नहीं है। 50-60 सोच ऐसे, आई एम जस्ट सेइंग लाइक अराउंड अ लॉट ऑफ स्कूल का है। फिर तेरा ग्राउंड पे पालवाड नहीं, वो फुटबॉल ग्राउंड में सबको उठा दिया 100 बच्चे लोग का। बड़ा स्कूल बड़ा क्लासरूम था, तो अपने दो लाइंस ऐसे पीटी क्लास या किसी के लिए जा रहे थे, तो अपने दो लाइंस ऐसे लगे हुए थे डोर के पास, लंबे लंबे लाइंस। ओके, तो आई वाज वन साइड, ए साइड दूसरा लाइन। तो मेरे बाल भी कुछ छोटे थे, तो किसी आगे किसी ने तो धक्का मारा, तो आगे वाले क्यों, एंड दिस इज ओनली गर्ल्स स्कूल ना? नहीं नहीं, बॉयज एंड गर्ल्स। तो आई थिंक एक गर्ल्स का लाइन होता था और एक बॉयज का लाइन होता था, समथिंग लाइक दैट, नाउ आई फॉरगॉट। एनीवेज, तो मेरा इयररिंग अटक गया किसी के ऊपर, एंड देन आई केम बैक, दैट इयररिंग जस्ट फेल डाउन। तो इट फेल डाउन थोड़ा, हाँ, स्कूल में थोड़ा दूर गिरा। तो देन आई वाज लाइक, ओ शिट, अभी मेरा इयररिंग गिर गया। बट आई वाज लाइक सो स्केयर्ड फॉर सम रीजन टू ब्रेक द लाइन, आई थॉट माय टीचर विल शाउट एट मी। आई जस्ट कीप लुकिंग एट माय इयररिंग, आई वाज लाइक चल अभी मेरा लाइन थोड़ा आगे जाएगा ना, तो मैं पिकअप करूंगी। दैट इज टिपिकल लिनेट, हां, टिपिकल लाइन। बट सो फास्ट, आई डिड नॉट इवन पिक अप द इयररिंग। देन अभी
वापस आई मैं क्लासरूम में तो इयररिंग है ही नहीं. आई वाज लाइक आई डोंट नो वेयर इट वेंट. आई वाज सो स्कैर्ड एंड आई वेंट होम. तो मैंने ऐसे बाल ऐसे किए थे तो ऐसे किए थे मैंने. आई वेंट होम तो मेरे आजू बाजू में कजन रहते थे ना, उसमें से कोई कजन हमारे घर पे आई थी. शी इज लाइक शी जस्ट केम क्लोज टू मी. शी लाइक अरे तेरे इयररिंग कहाँ गया. तो फिर मेरी मॉम डैड दोनों आ गए. बोल तेरे इयररिंग कहाँ गया. तेरे को बोला मेरे को तो पता ही नहीं क्या हुआ. मैंने ऐसी एक्टिंग किया जैसे तेरी बहन के टाइम भी एक्टिंग किया वैसे. बट उनको पता चल गया मैं झूठ बोल रही थी. व्हाट हैपेंड टू योर यू स्टार्टेड लाफिंग. सो देन आई वाज लाइक अरे वो है ना क्लास में नीचे गिर गया. तो देन नीचे गिर गया यू सॉ. तो आई वाज लाइक आई सॉ इट वाज देयर. आई डिड यू पिक इट अप. एंड देन हाउ वो भी गिर गया था. गिर गया था तो मैंने नहीं उठाया. वाज इट अ गोल्ड और समथिंग. इट वाज अ गोल्ड. ओह दैट्स व्हाई. देन इवन आई वुड गेट अपसेट यार. तो वो प्रोफेसर अच्छा था. लेकिन अभी जैसे बाल तुम्हारे बड़े या फिर बाल में अगर तुम लोग ने ऑयल नहीं डाला है ना या स्पेशली अगर बड़े हो गए तो बाल ऐसे पकड़ेगा ऐसे तुम्हारे सामने और ऐसे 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 घुमाएगा. और एक हम लोग का एक पीटी का टीचर था वो हद इसको कर रही तो ये हाथ में ये वाला तो स्टैंडर्ड है. वो ऐसा हाँ ये पूरे कैपिलरी रिफिल तभी तो घंटा इधर दबाता था और इधर पेन होता था. ओह तो जस्ट लाइक प्रेस ऑन योर फिंगर लाइक दैट. या दैट्स व्हाट ही वुड डू. इज समथिंग सम ऑफ द टीचर्स माइट बी हैविंग सम काइंड ऑफ साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम्स और दे माइट बी लाइक मेनियक्स बट दे डोंट टर्न दैट मच. दैट इज व्हाई इट इज ऑल कॉज ऑफ पावर. एट दैट टाइम एवरीबॉडी वुड रिमूव देयर एंगर. हां फ्रस्ट्रेशन ऑन समबडी एल्स. ऐसा नहीं मिल रहा. सो योर पेरेंट्स विल रिमूव इट ऑन यू. टीचर विल रिमूव इट ऑन यू. यू नो क्लास साइज इज सो बिग. या इट इज फ्रस्ट्रेटिंग लाइक इफ यू हैड लाइक अ 90, like, yeah. 90 boys का class. Yeah. और इमेजिन हम लोग का भी अनाया को रात को सुनाना है और उसमें भी हम लोग थक जाते हैं. इमेजिन लाइक अवर 100 स्टूडेंट्स है एंड एवरी टाइम यू टेल बी क्वाइट इट इज नेवर बीन प्रूवन दैट होल 100% ऑफ द क्लास इज क्वाइट. एक दो तो होंगे जो कुछ करेंगे बातें नहीं वो चौक बक मारेंगे. हाँ, हाँ. वो तो अनॉइंग ही हो जाता है. मेरे 10th स्टैंड में जो यूनिट टेस्ट में एक टीचर थी शायद कैथलिक टीचर. शी वाज टीचिंग मराठी. सो शी हैड फाउंड लॉट ऑफ मिस्टेक्स इन वन ऑफ माय answers. Like I had written 2 paragraphs and she marked like 15 mistakes. And I was like, ma'am, I've written everything properly. Like, what is wrong in this? Ye Marathi ki hai. She's like, no, Ryan, these are all Konkani words. And she was Catholic, so she knew Konkani words. So she pointed out that this is all Konkani for Chhatri. I have written Satri. This, that, lot of things. It was very, very fun. I was so embarrassed. I didn't know. I just walked away. आपरे बात ये. ओके सो इंस्टेड ऑफ क्विज दिस टाइम आई जस्ट एक्युमुलेटेड सम क्वेश्चंस एंड दीज आर ऑफिशियल 10th स्टैंडर्ड बोर्ड क्वेश्चंस. सो आई वांट टू सी हाउ मच आर पीपल रिमेंबर. ए फ्यू मोमेंट्स लेटर. सो इट्स बीन 15 मिनट्स एंड आवर स्टूडेंट्स आर हार्ड एट वर्क. Lynette has been abusing a lot. Annette has been complaining. Nirmal didn't say anything because apparently he doesn't know any answers. So no point in wasting time by complaining. So I might give them 5 more minutes and then we will reveal the answers. Okay, first question. Change the following sentence into Joanne, how old are you? But asked Joanne how old she was. Joanne replied that she was 13 years old. So, Lynette is the closest, so I'll give Lynette only 1 point. Everybody else is wrong. Tweet the following. Nirmal has directly done the punctuation there only. But he has missed out on one thing. Oh, I missed out on. Lynette has missed out on one thing. Show me yours. Annette has got one. Tune wo doesn't ke upar nahi dala. Punctuate. Isne comma nahi dala tha. Comma. Okay, third one, I don't know why you didn't try. Tune bhi nahi try kiya. Yeah, oh, Nirmal ne try kiya. Yeah. So, what is 3 by 32? One, yes, it is one. How? Oh. 3 by 32. How it is one? So you have to do 15. Ha, 15x. Ha. Plus 17x, or 17y plus 15y is equal to 21 plus 11. So sabke answer kitne hote total? It's 32x plus 32y is equal to 32. So yeah, sab 32. Plus 32 kaise ho? Oh, sorry. Tune 33 kar diya. Tune galti kiya. Tune ek mistake kiya. So Annette only gets one. So Annette is on 2. X is kitna hai? Is answer 2/9 or 1/9? What is your answer? -2/9. What is your answer? 9 is to 2 kya. But like 2. Okay, I'll give. 9, 2. Okay, all will get one point. Yeah. That is wrong actually. But I meant out of 9 you get 2. But that's not how you write. In school also you would have got it wrong. Oh, is to nahi karte hai kya?
So two dogs. He's two. Okay, Lynette is one. You're three. You're one. ठीक है, तो वी कैंसिल द मैथ्स क्वेश्चन बिकॉज़ मुझे भी थोड़ा गलत लग रहा है उसमें. उसका जवाब आंसर वाज 80 मीटर्स फॉर सम रीजन. आंसर इज ओनली 80. हां तो इट इज रॉन्ग. इट इज रॉन्ग. तो मतलब आई नो आई थिंक आई मेड अ मिस्टेक. ये डिस्टेंस ऑफ 80 मीटर्स इज रॉन्ग. मैंने यहां पे लिखा है ड्रॉ किया निर्मल. मैंने भी सेम ही ड्रॉ किया था. मुझे लगा ये 80 है. बेस ऑफ ट्रायंगल इज 9, हाइट इज 5, बेस ऑफ अनदर ट्रायंगल इज 10 एंड 6, रेशियो ऑफ दीस ट्रायंगल एरियाज. तो व्हाट इज द रेशियो यू गॉट? सेम यू 16/10. नहीं ये देखना. Oh, 9/12 को मैंने और नहीं किया. और उसको कट करना चाहिए. I can give it to her. No, no. 3/4. Yeah, you're on 3/4. Yeah, 3/4. So she's on 4, you're on 2. And okay. Forest ka answer kya hai? Where majority of trees lose their foliage. Lion is written barren. Ah, you're very close. No, he has written tropical. It was deciduous forest. Deciduous. किसी को भी नहीं. We had. You had up to fill in the blanks. पर भूल गए. So which is the largest state in India, Annette? No, both of them got it right. It is... No, shit, sorry. Answer is Rajasthan. I was thinking of Rajasthan. Area-wise, area-wise is Rajasthan. I was thinking of Rajasthan, but I thought UP is bigger. Oh. I thought it is UP because both of you all wrote. You all could have snatched one point. Yeah. Damn, but I think it was one of them. Okay, incomplete combustion of fuel leads to formation of... Lynette wrote greenhouse gases. Nirmal wrote carbon monoxide. The right answer is carbon monoxide. Shit. Alloy of copper and zinc. Nirmal wrote aluminium. The answer is brass. Satyagraha, where was it formed? Bhuj. Everybody you're close. Isne Porbandar and Rajkot likha. Answer is Champaran. Champaran. Which city was the capital of Maratha Kingdom? He has written Vasai and Pune for Same. Some reason. Marathwada, you? Answer is Raigad. So the winner today by scoring the highest is Annette. उसको चार मिला, तीन मिला एंड यू गॉट. अरे यार मेरे को यार वो 33/33. हाँ यार ये सब मिस्टेक एवरीबॉडी मिल जाती है यहाँ पे. तेरा 9/12. अरे तेरा रेशियो उल्टा ही था. सुन लाइनी, मेरे को भी 3 पॉइंट मिल जाते. लेकिन लाइनी तेरा थिंकिंग जो था ना वो अलाइंड ही नहीं था. आई एम सेइंग राइट यू शुड नॉट डिडक्ट माय मार्क्स. You know why? Because I am not. The concept of study is I should understand what a ratio is, not how I'm writing it. It should be like out of 9, 2. So there are two chances that you get a minus one for back answer. So I think there are ratio. There are ratio or 9:2 is right. I'm saying the concept of my understanding. ये वो मार्क्स का पीछे फाइट नहीं किया. मतलब नाउ वी नो कि तू कैसे स्कूल में रहेगी. मैं ये बोल रही हूँ कि द होल सिस्टम इज रॉन्ग. सो दैट वाज द एंड ऑफ आवर एपिसोड. आई होप यू गाइस लाइक्ड इट. सो थैंक यू निर्मल, थैंक यू लिनेट एंड थैंक यू एनेट एज ऑलवेज. थैंक यू एवरीवन. टेक केयर एंड सी यू नेक्स्ट टाइम. बाय आफ्टर लॉन्ग.